फ्रेंड्स, अभी देखिए ये ट्रेन का चीलर है और इस चीलर में सर्किट में ये नॉट वर्किंग नहीं चल रहा है। इसका देखिए प्रॉब्लम ये है कि ये कंडेंसर कॉइल इसमें कहीं भी लीक है और ये रहा आपका कंडेंसर कॉइल। इसमें एक सर्किट में 5 कॉइल है। ये 5 कॉइल में कहीं न कहीं किसी एक कॉइल में लीकेज है और जिसके चलते इसमें गैस लीक हो जाता है और ये सिस्टम वर्क करना बंद कर देता है सर्किट। तो हम अभी इसका लीक फाइंड आउट कर रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी इस लीक को फाइंड आउट करने के लिए हमने प्रेशर होल्ड करके रखे हुए हैं इसमें। अभी ये देखिए, ये नाइट्रोजन का सिलेंडर है। हमने 120 PSI इसमें प्रेशर डाल के होल्ड किया है। अभी अगर कहीं भी लीकेज रहेगा तो नाइट्रोजन से लीकेज जल्दी मालूम पड़ जाता है क्योंकि वो बहुत हल्का गैस होता है। तो दोस्तों ये चीलर का काम है। आप लोग देखिए, इस चीलर में क्या नाम है कि कंप्रेसर है, कंडेंसर है, सेल एंड ट्यूब टाइप कूलर है और ये पाइपलाइन है। आप देख सकते हैं इस चीलर को। इधर का ये सर्किट धूल मिट्टी है तो इसका मतलब हवा खींच रहा है और इधर का ये कंप्रेसर है 1A का, जो कि ये वर्क कंडीशन में है। 2A काम नहीं कर रहा है। देखिए, इसलिए खोल के रखा हुआ है। वो कंडेंसिंग फैन है, जो कंडेंसर का फैन है। तो दोस्तों यही इसका देखिए, ये एसिलेटर है, यहाँ पे ये पैनल्स है, ये डिस्प्ले है। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही है तो अगर चीलर की जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेज को फॉलो कीजिए और कमेंट कीजिए। आप लोगों को जो भी जानकारी चाहिए, हमको जितना हमारे पास जानकारी है हम ज़रूर आप लोगों को बताएंगे, आप लोगों से शेयर करेंगे। तो चलिए, धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।